हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा बच्चों के भी कफ हो जाती है, बलगम हो जाती है। तो मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट होम रेमेडी, जिससे कि आपकी पुरानी से पुरानी खांसी सर्दी जो है उसे आप आराम से इसे ठीक कर सकते हैं घर पर ही। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है पीपर। इसे पीपर कहते हैं। इसे लॉन्ग क्लॉ भी कहा जाता है, लॉन्ग पेपर भी कहा जाता है। जब आप स्पाइसेस में गूगल में सर्च करेंगे तो आपको इसका बेनिफिट भी पता चल जाएगा। और इसे मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ, और मेरी मम्मा और दादी नानी हमेशा यही यूज़ करते थे। पीपर को हमें लेना होता है, और बहुत ही अच्छी तरह से आप देख लीजिए, स्क्रीन पे मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये कुछ इस तरह से दिखता है। लॉन्ग बिल्कुल लंबा होता है ये। और इसकी जो आप देख सकते हैं, छोटे छोटे इस पे दाने बने हुए हैं। मैं आप लोगों को इसलिए दिखा रही हूँ ताकि इसे आप अच्छी तरह से देख सकते हैं, और इसे जाकर आप अगर परचेज़ करना चाहते हैं तो आप इसे परचेज़ कर सकते हैं आराम से ग्रॉसरी शॉप में जाकर। और हमारे जो बलगम हो जाती है, बच्चों के भी छाती में बलगम हो जाती है, खांसी होती है, कफ होते हैं बहुत दिनों तक, अगर खांसी की प्रॉब्लम भी होती है तो इससे ये बहुत ही आराम मिलता है। और इसे किस तरह से बनाना है मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊँगी। आखिरी तक वीडियो देखिए, एंड तक वीडियो देखिए, पूरी यूज़फुल वीडियो है ये गाइस। और इसे ज़रूर शेयर भी करिए अपने फैमिली फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि सर्दियों के मौसम में बहुत से लोगों को खांसी बलगम की प्रॉब्लम होती है। तो आप इसे बच्चों को भी देख सकते हैं, जैसे कि अगर 5 से 6 साल के बच्चे हैं तो उन्हें भी आप दे सकते हैं। क्वांटिटी कम होती है देने की। और मैंने यहाँ पे पहले से ही पाउडर बना कर रखा है इस पीपर का। कंटेनर में इसे स्टोर करके आप रख सकते हैं 1-2 साल तक, कभी ये ख़राब नहीं होती है। और इस पीपर को हमें किस तरह से बनाना होता है, हमें इसके लिए लगेगा मध, जो कि है शहद। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह से इसे बनाना है। मैं यहाँ पे ले रही हूँ 1/2 टेबल स्पून, जैसे कि आप मेरे हाथ में देख सकते हैं। और इसे लेने के बाद हम इसमें डालेंगे शहद, हनी। तो हनी के साथ आप इसे लीजिए जब आप मॉर्निंग टाइम पे, आफ्टरनून टाइम और नाइट टाइम पे इसे ले सकते हैं, तीनों वक्त ले सकते हैं। बहुत ही आराम मिलेगा आपकी पुरानी खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए। और यहाँ पे मध ऐड करना होता है आपको। अब यहाँ पर मैंने हनी ऐड कर लिया है, और इसे हम स्पून की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसे कंज्यूम करेंगे। ये बहुत ही बेनिफिशियल होती है अगर आपको बहुत दिनों से खांसी की तकलीफ़ है, बलगम है, सर्दियाँ हैं, तो बहुत ही आराम मिलेगा गाइस। मैं आप लोगों को 110% गारंटी देती हूँ, आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। देख सकते हैं स्क्रीन पे ये कुछ इस तरह का है, और आप इसे परचेस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने ये जो बनाई है, देखिए, आप देख सकते हैं, सर्दी खांसी आपको कैसी भी बलगम हो, आप इसे खा सकते हैं। और ये बहुत ही इफेक्टिव है। आप इसे मॉर्निंग टाइम पे भी ले सकते हैं, आफ्टरनून में भी ले सकते हैं, और नाइट में भी ले सकते हैं। तो ये टाइम है नाइट का, और मैं देखिए सब बिखरे एंड ऑल माल सब, और मैं सोने ही जा रही थी। तो बस मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ इस होम रेमेडी को शेयर करूं, जिसे बहुत ज्यादा खांसी होता है, बच्चों को भी होते, तो बच्चों को भी आप दे सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। खांसी जुकाम, बहुत पुराना अगर खांसी है तो भी आपका खांसी भी जाएगा ये। और बस इसे इस तरह से लेना होता है जैसे मैं ले रही हूँ। मैं आपको यहाँ पे कंज्यूम करके भी दिखा देती हूँ गाइस, बहुत ही इफेक्टिव। ये मेरी मम्मा ने खुद बताया, मेरी नानी दादी सभी लोग यही यूज करते थे। और थोड़ा सा तीखापन लगता है, लेकिन उसकी वजह से ही आपके जो खांसी है वो अच्छी तरह से, मीन्स एक दिन में ही आपकी खांसी जाएगी। ये 100% गारंटी है। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आप नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। एंड चलिए, मिलती हूँ मैं आपको ऐसे बहुत सारे यूजफुल टिप्स के साथ में, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है गाइस। तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, एंड लाइक जरूर करिए, एंड शेयर भी कर दीजिए मेरे इस यूजफुल वीडियो को। चलिए, गुड नाइट, बाय बाय।